क्वेश्चन नंबर 189 में क्या दिया हुआ है कि पॉपुलेशन ऑफ ए सिटी इज पॉपुलेशन है सिटी की वो है 9000, ठीक है, इन अ पर्टिकुलर ईयर इफ देयर इज एन इंक्रीज ऑफ 5% इन मैंस पॉपुलेशन, ठीक है। मैंस पॉपुलेशन और यहाँ पे वुमेंस पॉपुलेशन के बारे में बात कर रहा है, जो कि मैंस की अगर 5% इंक्रीज होती है और वुमेंस की पॉपुलेशन जो है 8% है इन वुमेंस पॉपुलेशन इन द नेक्स्ट ईयर एंड द पॉपुलेशन बिकम्स 9600, then what was the ratio between the man and woman in that particular year, ठीक है। तो मैन का क्या कितना दिया, मैन का 5% और वुमेन का 8%, ठीक है। तो 9600, ठीक है, कितना है, तो ये इसमें यहाँ इसमें से कितना इंक्रीज हो रहा है, ये 600 इंक्रीज हो रहा है, किस में से 9000 में से, और इंटू 100 कर देंगे, इसको परसेंट लगाते हैं तो 2 0 कैंसिल हो जाएगा, 1 0 कैंसिल हो गया, ठीक है। ये कितना जाएगा, अप्रॉक्सीमेटली 20/3 आएगा, ठीक है। ये 20/3 आएगा, ये होगा 20/3। अब इसको मिक्सचराइजेशन से करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये 20/3 इंटू 3 करते हैं और इधर भी 3 करेंगे और इधर भी 3 करेंगे, तो ये हमारे पास आ जाएगा कितना, इसको ऐसे इसको निकालेंगे, हाँ, 4:5 कैसे आएगी, 3 से 3 कैंसिल हो गया, ठीक है। 5 3 से 15 हो जाएगा, यहाँ 8 3 जा 24, ठीक है, यहाँ 24 और 5 3 से 15, 15 में से 20 में से 15 गया 5 और 24 में से 20 गया कितना 4:5 हमारा जो रेशियो है मैन और वुमेन का, वो डैट पर्टिकुलर ईयर का है, ठीक है। ये हमारा आंसर होगा।